और हम यहाँ का नेता हूँ। ये सब क्या है? क्या हुलिया बना लिया है सबने? अरे तुझे नहीं पता पिंटुआ, युद्ध होने वाला है। एक सेना हमारे दरियापुर पर आक्रमण करने वाली है। हम का जानी। महासंग्राम होगा पिंटवा। जल्दी से तू भी कोई बैलगाड़ी या गधा गाड़ी पकड़ ले, युद्ध खातिर। कोई युद्ध वुद्ध नहीं होने वाला। कौन से जमाने में जी रहे हो आप? कौन सी सेना? अरे हमें दूसरे गांव के लोगों ने अप्रैल फूल बना दिया। आज 1 अप्रैल है, समझे? अभी का है मुरारी? वही जो आप जनता को बनाते हो, बेवकूफ। हम का जानी। सही कहा काका, वो लोग हमें 2 दिन से बेवकूफ बनाने की तैयारी कर रहे थे और आज 1 अप्रैल को आप लोग पूरी तरह से अप्रैल फूल बन गए। अबे मतलब कोई युद्ध नहीं होने वाला? नहीं फादर, नहीं, कोई युद्ध नहीं होने वाला। हमें लगा जितने दिन युद्ध चलेगा उतने दिन रात को भोज भी होगा।